हेलो दोस्तों, मैं संदीप आप सबका अपने YouTube चैनल ज्ञान आर्गल में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपको पता है कि आपके जूनियर असिस्टेंट के टाइपिंग की डेट आ चुकी है, तो हम उसी बारे में बात करने वाले हैं कि किस ऐप पर आप अच्छे से दोस्तों टाइपिंग कर सकते हैं उसी लेवल का। ठीक है, तो आज हम बात करेंगे उसी के बारे में। देखिए, आपके पास क्या होना चाहिए, एक तो या तो एक आपके पास पीसी होना चाहिए या फिर अपना लैपटॉप होना चाहिए। ठीक है, और कीबोर्ड और माउस तो होना ही चाहिए। ठीक है, तो देखिए आपको करना क्या है। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने ही लैपटॉप में दोस्तों क्या खोलना है आपको, गूगल क्रोम खोल लेना है या फिर कोई भी ब्राउजर जो आप यूज करते हो। ठीक है, देखिए आपको अपने फोन से क्या करना है, लैपटॉप को कनेक्ट कर लेना है, यानी कि नेट प्रॉपर मिल जाना चाहिए इसको। ठीक है, तो उसके बाद आपको यहाँ पे गूगल पे जाना और यहाँ पे सर्च करना है ऑनलाइन टाइपिंग इंडिया। ठीक है, जैसे आप ये सर्च करते हैं उसके बाद देखिए ये पहला ऑप्शन आ रहा है इंडिया टाइपिंग, और देखिए यहाँ पे आ रहा है इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट, हिंदी टाइपिंग टेस्ट और इंग्लिश टाइपिंग। ठीक है, और देखो कुर्ती देव ये सब लिखा है दोस्तों। तो आपको जाना कहाँ पे है, ये एडवांस इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट। देखिए आपको एडवांस वाला करना है, ना कि नॉर्मल वाला, क्योंकि वहां पे एडवांस लेवल का ही टाइपिंग आता है। ठीक है, तो आपको इसी एडवांस वाले पे पहले क्लिक कर देना है। देखिए जैसे ही आप क्लिक करते हैं इस तरह से आपका खुल जाएगा। यहाँ पर पूछेगा आपका नाम क्या है, फिर क्या है, सिलेक्ट टाइम फॉर टेस्ट, कितने समय का आप टेस्ट देना चाहते हैं वो लिख लीजिएगा। ठीक है, और पैसेज दोस्तों, सिलेक्ट पैसेज। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर हम नाम डालते हैं, अपना नाम डाल देते हैं। ठीक, आप जो नाम है डाल दीजिएगा। ठीक है, यहाँ पर आप टाइमिंग लगाइए 5 मिनट, क्योंकि वहां पर भी 5 ही मिनट का आपका टेस्ट होना है दोस्तों। ठीक है, उसके बाद सेलेक्ट पैसेज, तो आप कितने वर्ड कर सकते हैं 5 मिनट में, उस हिसाब से आप कर लीजिए। मान लिया आप 300 तो लीजिए ही, क्योंकि दोस्तों तभी आपके पीस स्पीड अगर होगी तब इतने आप समाप्त कर पाएंगे। फिर इसके बाद ये स्टार्ट टाइपिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्या कर देना है, क्लिक कर देना। क्या, स्टार्ट टाइपिंग का ऑप्शन पे आपको क्लिक करना। देखिए हम एक चीज बताएंगे कि एक्यूरेसी कैसे देखना, आपको किस स्पीड में देखा जाएगा। ठीक, तो चलिए इस पर हम क्लिक करते हैं। अब देखिए ये आपका क्या हुआ, ये आपका खुल के तैयार होगा। ठीक है, तो देखिए इस पर एक चीज और बता दें कि इसमें होता क्या है दोस्तों, कि आपका नेट स्पीड लिया जाता है, आपसे गलती कितने करते हो उससे मतलब नहीं है। और दूसरी चीज क्या है कि आप बैक स्पेस का यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, आप बैक स्पेस यानी कि काट सकते हैं कोई चीज गलत होता। तो चलिए हम थोड़ा सा आपको दिखाते भी हैं। ठीक है, चलिए देखिए इस तरह से आपको क्या करना है, तैयारी कर लेनी है और इसको टाइपिंग करना शुरू करना है। ठीक, क्या टाइपिंग करना आपको शुरू कर देना है। देखिए इसका 1 मिनट। ठीक है, देखिए कीबोर्ड लग गया है सही से। अब देखिए इसमें आपको ये टाइप करना जो आपका लिखा है। देखिए जो शब्द आप गलत करोगे दोस्तों वो रेड होता चला जा रहा है, इसी तरह से वहां भी आपको ऐसे ही होता हुआ दिखेगा। ठीक, तो आपको पता चल जाएगा जैसे ही वहां पे एक एक अक्षर दिखेगा कौन सा आपका गलत हो रहा है। जैसे कि हमने ये वी लिखा, अगर वी गलत हो जाता दोस्तों तो वहां पर वी ही दिखाता, मतलब वहां पे थोड़ा सा और अच्छा आपके लिए हो जाएगा कि आप पूरा अक्षर गलत होने से पहले, मतलब कि जब एक भी अक्षर गलत करेंगे तुरंत का तुरंत वो दिखा देता है कि कौन सा स्पेलिंग आपने मिस्टेक कर दिया, तुरंत आप उसको सही भी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये चीजें उस वहां पे थोड़ा सा अच्छा रहता है।
देखिए जैसे कि मैं बैक स्पेस का प्रयोग कर रहा हूं दोस्तों, उस तरह से आप भी वहां पर कर पाएंगे। ठीक है, तो ऐसा कुछ दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको हम इसी तरह दिखा रहे हैं कि किस तरह से आप वहां पर देखिए, ऐसे सेम ऐसा ही होता दोस्तों। इसी पर आप करिएगा, इसी तरह से लिखता हो जाएगा। ऐसा नहीं कि आप कागज और देख के उसमें टाइप करो, ठीक, तो वो गलत होगा। ठीक है, इसी तरह से वहां पर भी सॉफ्टवेयर उनका होता है दोस्तों, उसी से वो करवाते हैं। तो ये देखिए, देखिए अब हमारा क्या हुआ, 5 मिनट का समय समाप्त हो गया दोस्तों। ठीक है, अब देखिए आपसे कौन सी स्पीड ले आएगी वो आप देखिए। देखिए ऐसा नहीं कि आप इसको देख के 25 80 की स्पीड है, 25.80 की, तो आप खुश हो जाओ भैया आप फेल हो। ठीक है, देखिए ये नेट वाला स्पीड ये लिया था, ये वाला लिया जाएगा। देखिए एक्यूरेसी जो 91%, ये कुछ भी हो, ये 50% में कोई दिक्कत नहीं, मगर हमारा ये नेट स्पीड का होना चाहिए, ये आपकी 30 होनी चाहिए। देखिए अगर हम पेपर के मुताबिक देखें तो हम क्या हो चुके हैं, फेल हो चुके हैं। ठीक है, देखिए क्योंकि यहाँ पे 30 की स्पीड होनी चाहिए, ना कि आपकी 23 की। ठीक है, तो यहाँ पे 30 होनी चाहिए हिंदी की। ठीक है, तो ये आज का इंग्लिश का था। तो इस तरीके देखिए, इसी तरीके का दोस्तों पेपर एकदम मतलब कि मॉडर्न आता, मतलब कि थोड़ा सा टफ आता है। ठीक है, इसमें भी ज्यादा अंक आए नहीं, अंक तो आए नहीं दोस्तों, उसमें अंक भी आए थे। ठीक है, तो ये चीज समझिएगा। देखिए फिर से आप इसे स्टार्ट करना चाहते हैं, फिर से यहाँ से ट्राई अगेन करेंगे दोस्तों। ठीक है, और यहाँ पे फिर से आप अपना नाम डालेंगे। ठीक है, और यहाँ पे जितने मिनट लगाना है, ठीक, अभी मान लिया स्टार्ट है दोस्तों, तो आप 15-20 मिनट पर लगा के करिए। ठीक, 5 मिनट नहीं, कम से कम 10 से 15 मिनट लगा के करिए, थोड़ा सा आपका क्या होगा, एक्सपीरियंस बढ़ेगा। ठीक है, जो आपकी दोस्तों फिंगर दर्द करने लगती है, पेन करने लगती है, उससे आपको महसूस अच्छा होगा। ठीक है, तो आप कम से कम 10 मिनट लगाइए, फिर यहाँ पे आप वर्ड कर लीजिएगा और फिर यहाँ से स्टार्ट करिएगा। देखिए ये देखिए आपके पास फिर से आ गया। ठीक है, तो ये चीज हो गया। ठीक है, अगर आप ये इंग्लिश का तो आप समझ चुके हैं, हिंदी का भी इसी हो जाएगा। अगर आप बोलेंगे तो हम हिंदी का भी इसी तरीके से बता देंगे कि हिंदी का आप कैसे कर सकते हैं दोस्तों, बिल्कुल अच्छे तरीके से। ठीक है, हिंदी टाइपिंग और इंग्लिश टाइपिंग। तो चलिए, थैंक यू। आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको हिंदी का भी वीडियो चाहिए या नहीं। थैंक यू, धन्यवाद।